Hello friends, welcome back to German class. Today we are going to discuss class 10th again, the same lection 6, chapter 6, Machst du grüne Bohnen. So today we are doing some questions from the Arbeitsbuch, page number 58, as you can see here, Arbeitsbuch. And question number 13, Schreib die Verben richtig. Schreib die Verben richtig. You have to write the correct verbs. Okay, so first one is already done. Backen. Verb. So small letter. Second is prefers Zals und Eol. Permission. Permission means to mix, blend. Third is Swiebel Klein Schneiden. Schneiden means to cut. Okay, this is your third answer. You can note down these answers. Okay, this is from your book, so please bring your book, then you can understand better. Fourth, Würschen in der Pfanne braten. Braten means to fry. Then fifth, Käse. Käse and then Reiben. Reiben. Then sixth, Kartoffel schälen. A umlaut, please. Umlaut, you can check out umlaut, consider umlaut. And then Suppe. Kochen, to cook. We use always kochen for your Suppe. That's it. So these are all your question 1 to 7 from page 58, Arbeitsbuch. Okay, question number 13. These are 7 parts. You are supposed to write the verb correctly. Aapko correct verb likhna tha. Arbeitsbuch kar rahe hain, class 10th ka, chapter 6. Machst du grüne Bohnen. Question number 13. Abhi just humne finish kiya 1 to 6. इसके पार्ट्स हैं क्वेश्चन नंबर 13 में. यू आर सपोज टू राइट करेक्ट वर्ब. आपको करेक्ट वर्ब लिखनी थी. ठीक है, आपको जंबल वर्ड्स से आपको उनको मीनिंगफुल वर्ब में कन्वर्ट करना था. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट विच आई एम गोइंग टू डू राइट नाउ. एडजेक्टिव एंडिंग. एडजेक्टिव एंडिंग इज अ वेरी गुड टॉपिक. वेरी वेरी, सो प्लीज लिसन केयरफुली एंड वॉच. एंड दिस इज योर क्वेश्चन नंबर question number 14, C part. I'm writing here, same page, page number, next page, it is 59, Arbeitsbuch. Okay, AB means Arbeitsbuch. Let's start. There are two forms, null article plus adjective, nominative and accusative. Null article means without article. Without article, aapko batana ending kya hogi. तो केज पहले हम तीन आर्टिकल लिखते हैं, देयर डी एंड देन दास. तीन आर्टिकल होते हैं हमारे पास. ठीक है, ये आपको समझना है. देयर डी एंड दास, वी हैव थ्री आर्टिकल्स एंड नाउ आई विल टेल यू अकॉर्डिंगली. ठीक है, देयर डी एंड दास थोड़ा सा ड्रैग करते हैं. यस, दिस इज बेटर. सो एग्जाम्पल ऑफ देयर वी कैन से केज. ओके, चीज वी कैन से उमलाउट की प्रॉब्लम है. ठीक है, तो एंड डी वी कैन टेक. इट इज गिवन डी डी मामलाड. ओके, मामलाड जैम. एनी अदर वर्ड आई एम फाइंडिंग अ सुटेबल वर्ड और ओके विल सी नेक्स्ट. Das is male. Das male. Male is floor. आटा जिसको बोलते हैं. ठीक है, अब इनको एडजेक्टिव एंडिंग हमने पुट करनी है. हाउ डू वी डू दैट, प्लीज सी केयरफुली. केज, डेयर केज. ठीक है, नॉमिनेटिव है, नुल आर्टिकल. ओके, आई एम राइटिंग हियर, दिस इज नॉमिनेटिव केस. ठीक है, तो केज एंडिंग इज डेयर. तो ई आर एंडिंग एंड मामल आर डी, सो इट इज ई. मेल दास, सो इट इज ई एस. सो रिमेंबर, इफ आर्टिकल इज डेयर, नॉमिनेटिव केस. ओके, विदाउट आर्टिकल तो इट इज फ्रेशर. तो इफ आई राइट अ वर्ड फ्रेश चीज, तो पी एफ आर आई एस सी एच, फ्रेशर केस. और फ्रेश एफ आर आई एस सी एच, फ्रेशर मामल आर्ड एंड एफ आर आई एस सी एच, फ्रेशस मेल. सो दिस इज योर एडजेक्टिव एंडिंग, नॉमिनेटिव केस विदाउट आर्टिकल. ठीक है, फ्रेश हमने एडजेक्टिव यूज किया है, उसका हमने एंडिंग
then we have written the ending er, case e, mamalada, and then male. Male, then we have written for male dastu es ending. All right, next we see accusative. Accusative ending this side. Accusative without article, because we are doing without article. Okay, same. I note down these three. Take the example of all these three. I'll just copy to nahi. Okay, unable to copy. So okay, I'll use this thing again. D, dare, and das. Okay, three articles. D, dare, das. Now D, D remains same. F R I C H E, fresh, fresh marmalade. So spelling, there is no change. Okay, there is no change in the D. With dare, it becomes frischen, frischen case, and with das, it remains same, male. So now you can comparison, you can make a comparison, very clear comparison. If we see nominative and accusative, the change is between only dare. Here frischer has been, here in dare, frischen. So only dare change into den, dare convert into den. Okay, in accusative. Accusative में dare change हो जाता है den में, okay? Rest same रहता है, d आपका d होता है, d remains and das remains das. तो similarly ending d के साथ e ending and das में you take es ending, ठीक है? तो this is accusative case और dare आपका den होता है, similarly तो ending भी उसकी en हो जाएगी. ये adjective ending है आपका. एडजेक्टिव एंडिंग का टॉपिक है. ओके, ये आपका क्लियर होना चाहिए. बिल्कुल टॉपिक एकदम बहुत सिंपल तरीके से मैंने बताया आपको. सिंगुलर फॉर्म थी. नाउ वी सी द प्लूरल. प्लूरल भी होता है इसमें, ठीक है? प्लूरल कैसे करना है, लेट्स हैव अ लुक. प्लूरल, प्लूरल दोनों केस का देखेंगे, नॉमिनेटिव और अक्यूजेटिव. ठीक है, दोनों में डिफरेंस होता नहीं है इसलिए प्लूरल. जैसे नूडल, प्लूरल का आर्टिकल आपको पता है, नूडल का डी होता है, ठीक है? तो इसकी एंडिंग जैसे मैंने बोला फ्रेश नूडल, सो डी एफ आर आई एस सी एच ई एन, फ्रेशन नूडल. ठीक है, प्लूरल है फ्रेशन नूडल. ठीक है, ये विद आर्टिकल. अब इस विदाउट आर्टिकल देखते हैं हम. फ्रेशे नूडल, दैट्स इट. तो फ्रेशे नूडल ये आपका फिनिश हो गया विदाउट आर्टिकल. फ्रेश नूडल्स प्लूरल, डी के साथ ई एन एंडिंग आता है, यू हैव टू टेक केयर. अगर आर्टिकल है तो ई एन और आर्टिकल नहीं है तो ई एंडिंग. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. प्लूरल में विदाउट आर्टिकल ई एंडिंग होता है, विदाउट आर्टिकल ई एंडिंग होता है प्लूरल में. तो दिस यू हैव टू टेक केयर, विदाउट आर्टिकल होता है प्लूरल में ई एंडिंग. आई होप इट इज क्लियर टू यू. और तो ये नॉमिनेटिव और अक्यूजेटिव दोनों में सेम ही रहता है. डेफिनेट आर्टिकल होगा तो ई एन एंडिंग और विदाउट आर्टिकल होगा तो ई एंडिंग. तो यही था इस चैप्टर में, पेज नंबर 59, मॉड्यूल लेक्सियन सिक्स, चैप्टर सिक्स, क्लास 10th. एडजेक्टिव एंडिंग किया आज हमने और वर्ब का अरेंजमेंट किया. सो दैट्स ऑल. दिस इज चार्ल्स फॉर राइटर. सो सी यू नेक्स्ट टाइम विद अ न्यू वीडियो, एंड टिल देन. Bye bye, take care. Cheers.